सुबह सुबह मोटरसाइकिल पे राइड करने में मज़ा बहुत आ रहा है। जैसे दम आता है, बहुत बढ़िया लग रहा था। एक बार मैं चेक करता हूँ मैं आ भी रहा हूँ कि नहीं आ रहा। अब मैं सुबह सुबह मोटरसाइकिल पे आने का प्रयास किया है कि सब पता है तुम लोगों को, हमने का कोई भैंस मिल ही नहीं रही है मम्मी को भैंस। तो ठीक है, ओके, बाद में मिलेंगे बाद में। अभी मैं मूवी देख रहा हूँ, वही अपने तो अपने होते हैं। पता नहीं इस पर कॉपीराइट है क्या है। ओके बाय। अभी बर्तन मांझिए तो मैं बाद में बात करता हूँ। उसके थोड़ी देर बाद मेरा 1 घंटे की नींद आँख लग गई थी, फिर मैंने सोचा वीडियो का एंड कर ही नहीं, तो बस घूम रहा हूँ फिर रहा हूँ, यही कर रहा हूँ। घूमना मैंने कहाँ दिखाया इतना। मेरे पास एक गोप्रो होता ना, मेरे हेलमेट पे लग रहता, लेकिन मेरे पास गोप्रो नहीं है। और नहीं करेंगे अभी तो ठीक है, तो व्लॉग इज ओवर।